अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बनाएंगे लो बजट में मटर के कटलेट्स, जो कि बच्चे भी पसंद करते हैं और बड़े भी। हर किसी को ये मटर के कटलेट्स बहुत पसंद आएंगे, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए हम बढ़ते हैं अपनी रेसिपी की जानिब। सबसे पहले हम एक पैन में 2 ग्लास वाटर ले लेंगे, उसमें हम 1 पाव मटर ऐड करेंगे और उसको हाई फ्लेम पे बॉईल होने के लिए रख देंगे। बढ़ते हैं अपने मसालों की तरफ बढ़ेंगे। उसमें हम ज़ीरा, चिली फ्लेक्स, काली मिर्चें, सूखा धनिया, इन सबको हम ग्राइंड कर लेंगे। अपने जायके के मुताबिक ये सब चीज़ें डालनी है आपने। तो अब हम एक बाउल ले लेंगे। बाउल के अंदर हम जो मटर हमने बॉईल करने के लिए रखे थे उसको ठंडा करके उसमें डाल देंगे। फिर इसको मैशर से मैश करेंगे। इतना ज़्यादा मैश नहीं करेंगे कि बहुत ज़्यादा मैश हो जाए। उसके बाद मैश करने के बाद हमने जो मसाले रखे थे उसको बीच में ऐड कर। अब हम सुरख मिर्च ऐड करेंगे 1 टीस्पून, नमक 1 टीस्पून, सफ़ेद तिल 2 टीस्पून, धनिया और पुदीना काट कर ऐड करेंगे। उसके बाद गार्लिक जिंजर पेस्ट ऐड करेंगे। चावलों का आटा 1 टेबलस्पून ऐड करेंगे ताकि वो क्रिस्पी हो जाए। उसके बाद बेसन ऐड करेंगे 3 टेबलस्पून। अब इसमें 2 टेबलस्पून वाटर ऐड कर लेंगे। ज़्यादा वाटर ऐड नहीं करना क्योंकि बटर में ऑलरेडी वाटर होता है। अब इसको अच्छी तरह गूंद लेंगे। गूंद के इसकी अच्छी सी टिक्की बना लेंगे, जिस तरह कबाब की टिक्की होती है। स्मूथ सी टिक्की बनानी है, ज़्यादा प्रेस नहीं करना। जो शेप आपको पसंद हो उस तरह का आप कटलेट्स बना सकते हैं। अब हम एक पैन में ऑयल ले लेंगे और उसको पहले से प्री हीट कर लेंगे। इतना ज़्यादा हीट नहीं करना ताकि हमारे कटलेट्स अंदर से ख़राब ना हो जाए या फिर जल ना जाए, कच्चे ना रह जाए। ऊपर से भी जल सकते हैं, इसलिए लो फ्लेम पे ही इनको पकाएंगे। अच्छे से पका लेना है इनको, अंदर से कच्चे नहीं रहने चाहिए। अब इनकी साइड चेंज करते रहें। 6 से 7 मिनट तक इसको पकाएं। लाइट ब्राउन हो जाने पर डिश आउट कर लें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।